दोस्तों ये गाड़ी वाला एक छोटे से डॉगी के ऊपर अपना गाड़ी चला देता है, लेकिन तभी ड्राइवर अपने गाड़ी से नीचे उतरता है और उस डॉगी का आवाज सुनकर अपने गाड़ी के पास जाता है। तभी वो डॉगी को देख लेता है और वो डॉगी को अपने टायर से बाहर निकालता है और उसको उठाकर जाकर डस्टबिन में फेंक देता है और उसको लात मारकर अपने गाड़ी में बैठकर चला जाता है। डॉगी ये सब देख रहा होता है। तभी वहाँ पर एक आदमी आता है और वो उस छोटे डॉगी को देख लेता है। फिर वो आदमी उस डॉगी को उठाता है। तभी वो आदमी देखता है कि उसको चोट लगी हुई है। फिर वो आदमी उस छोटे से डॉगी को लेकर हॉस्पिटल चला जाता है और उसको नहला धुलाकर दवाई दिलाकर अपना पालतू डॉगी बना लेता है। दोस्तों इस भले आदमी के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है।